सीतापुर में बड़ी कार्रवाई। 12 साल पुरानी मस्जिद बुलडोजर से हटाई। भारी पुलिस बल तैनात, स्थानीय मार्ग बंद, सुरक्षा व्यवस्था सख्त। कोर्ट का एक्शन। तहसीलदार कोर्ट के आदेश पर बड़ी कार्रवाई। यूपी के सीतापुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। सोमवार की सुबह लहरपुर कोतवाली क्षेत्र की जोशी ताला चुंगी मुख्य मार्ग पर प्रशासन ने 12 साल पुरानी सैयद हजरत उमर फारूक मस्जिद को बुलडोजर से हटाया। जानकारी के अनुसार इस मस्जिद का निर्माण लगभग 12 साल पहले ग्राम नया गांव भेटी में किया गया था। तहसीलदार न्यायालय में ग्राम सभा द्वारा दायर बेदखली वाद के आदेश के बाद ये कार्रवाई की गई। इस दौरान प्रशासन ने इलाके में कड़ी सुरक्षा की। नगर के सभी मुख्य मार्ग और मस्जिद तक जाने वाले सभी रास्तों पर भारी पुलिस बल तैनात की गई। किसी भी नागरिक को मस्जिद स्थल तक जाने की अनुमति नहीं दी गई। बुलडोजर की मदद से मस्जिद को हटाते समय भारी पुलिस बल भी मौजूद रही ताकि किसी भी तरह की अप्रिय घटना को रोका जा सके। मस्जिद के मुतवल्ली आलम को इस कार्रवाई से पहले नोटिस जारी किया गया था। प्रशासन ने यह स्पष्ट किया कि कदम पूरी तरह से कानून और अदालत के आदेश के अनुसार उठाया गया है। स्थानीय लोग और प्रशासन के बीच किसी भी तरह के तनाव की संभावना को देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह से सख्त रखी गई। ये मामला लहरपुर कोतवाली क्षेत्र के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के पास का बताया जा रहा है, जहां सामुदायिक मार्गों और आसपास के इलाकों में पुलिस काफी सतर्क नजर आई। प्रशासन की इस कार्रवाई ने इलाके में एक बार फिर से चर्चा पैदा कर दी है। सीतापुर में इस तरह की कार्रवाई सामाजिक और धार्मिक दृष्टि से काफी संवेदनशील मानी जा रही है। स्थानीय समुदाय और जनता इस पर नजर बनाए हुए हैं। वहीं अधिकारियों का कहना है कि सारी कार्रवाई अदालत के आदेश और कानूनी प्रक्रियाओं के अनुरूप की गई है। विशेषज्ञों के अनुसार ऐसे मामलों में प्रशासन और स्थानीय समुदाय के बीच संवाद और सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखना काफी महत्वपूर्ण होता है, ताकि किसी भी तरह की गलतफहमी या तनाव पैदा ना हो। हम आगे आने वाले अपडेट्स में आपको बताएंगे कि इस कार्रवाई के बाद स्थानीय प्रशासन प्रतिक्रिया कैसी रही और मस्जिद हटाए जाने के बाद इलाके की स्थिति में क्या बदलाव आए। इस बीच जनता से आग्रह है कि शांति बनाए रखें और प्रशासन के निर्देशों का पालन करें। यही तरीका है कानून के आदेश और सामाजिक शांति दोनों को सुनिश्चित करने का। ज्यादा अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए पंजाब केसरी के साथ।